ये आप देख सकते हैं कि ये इसकी माँ है, हमारे घर पर है। ये हमने बकरी ली थी, इससे ये बच्चा दिया अभी 6 और एक ये बच्चा दिया मारने वाला। ये देख सकते हैं कितना प्यारा बच्चा ये माशाल्लाह से, माशाल्लाह से कितना प्यारा बच्चा है। ये बकरी भी कुछ नहीं कहती। ओए ये मारेगा मुझे। अबे छोड़ो, ऐसे नहीं करो।